दोस्तों एक आदमी विदेश से एक ऐसा कुत्ता खरीद कर लाया जो बहुत ही समझदार था और सिर्फ सूंघकर ही अपने मालिक के घर वालों को पहचान सकता था। दोस्तों घर आते ही उस आदमी ने कुत्ते को आदेश दिया कि जाओ और स्कूल से मेरे दोनों बच्चों को लेकर आओ। कुत्ता फौरन स्कूल की तरफ दौड़ गया और काफी देर तक वापस आया ही नहीं। दोस्तों जब बहुत ज्यादा देर हो गई तो आदमी को चिंता होने लगी। उसकी पत्नी हाय तौबा करने लगी। दोस्तों इसके बाद वे दोनों खुद अपने बच्चों और कुत्ते को ढूंढने के लिए घर से निकल पड़े। तभी उसने देखा कि सामने से कुत्ता बच्चों के एक पूरे झुंड को घेरे हुए लेकर आ रहा है। इन बच्चों में से दो उसकी